अरे दोस्तों देखो यहाँ पर कितना बड़ा बॉक्स है। लगता है किसी ने जानबूझकर फेंक दिया है इसे जंगल में। चलो दोस्तों इस बॉक्स में कोई बड़ा सा टॉय निकल सकता है। तो चलो दोस्तों हम इस बॉक्स को उठाकर अपने पास ले चलते हैं, देखते हैं इस बॉक्स में क्या निकलता है। ये देखो दोस्तों ये तो बहुत बड़ा बॉक्स है। लगता है इसमें कोई मिनी कार होगी या सुपर कार होगी। तो बताओ दोस्तों इसमें क्या हो सकता है। दोस्तों ये देखो इसमें तो एक ट्रैक्टर दिख रहा है। चलो दोस्तों हम इसको फटाफट से ओपन करते हैं और देखते हैं ये कौन सा ट्रैक्टर है। चलो दोस्तों हमें फटाफट से निकालना होगा, ताकि ये देखो दोस्तों ये तो बिल्कुल ब्रांड न्यू ट्रैक्टर है जिसे किसी ने जंगल में फेंक दिया था। चलो दोस्तों हम इसकी प्लास्टिक हटाते हैं, देखते हैं ये कितना बड़ा ट्रैक्टर है। ओ वाह दोस्तों, यो ये देखो दोस्तों ये इतना बड़ा ट्रॉली है। और ये देखो दोस्तों यहाँ पे लाल कलर का बिल्कुल ट्रैक्टर है। तो चलो बच्चों हम इसको निकालना होगा। और ये देखो दोस्तों हमने ट्रैक्टर को निकाल लिया है और इसमें ट्रॉली भी को लगा देते हैं। चलो दोस्तों हमें फटाफट से ट्रैक्टर में ट्रॉली को लगाते हैं। और ये का दोस्तों देखो ये वही ट्रॉली है। ये ट्रॉली तो बिल्कुल लगी नहीं रही है। चलो दोस्तों हम फिर से लगाते हैं, देखते हैं ये ट्रॉली लगती है कि नहीं। ये क्या दोस्तों फिर से नहीं लग रही। चलो दोस्तों लगाते फाइनली दोस्तों ये देखो हमारा ट्रैक्टर बिल्कुल देन रेडी हो गया है। चलो दोस्तों अब इस ट्रैक्टर पे कुछ लोड करना होगा ताकि इसकी हम पावर को चेक कर सकें। चलो दोस्तों मगर इसमें क्या चेक करें। तो देखो दोस्तों हमें इस पे चेक करने के लिए कुछ रखना होगा। तो बच्चों ये देखो यहाँ पे तो इतने सारे संतरे हैं। वो बच्चों ये देखो ये किसके संतरे हैं। चलो हम इसे फटाफट इस संतरे को अपने ट्रॉली में लोड करके लेकर चलते हैं। ये देखो दोस्तों हम इतने बड़े संतरों को ट्रॉली में लोड कर दिए। और ये देखो दोस्तों हमने दूसरा भी संतरों को ट्रॉली में लोड किया। और देखते हैं इसमें कोई और संतरा आता है कि नहीं। ये देखो दोस्तों हमारा दूसरा संतरा भी ट्रॉली में आ गया। और देखते हैं इसमें तीसरा संतरा कैसे लोड होगा। ये देखो दोस्तों हमने तीसरे संतरे को भी इसके ऊपर रख दिया। वाह ये देखो दोस्तों ये कितना सुंदर संतरे हैं। और देखो ये हमारे ट्रॉली में बिल्कुल तरह से लोड हो गए हैं। अब इस ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। ओ वाह दोस्तों ये देखो हमारा ट्रैक्टर लेकर संतरे को चल दिया है। और देखते हैं ये संतरे को लेकर कहाँ जाएगा। चलो दोस्तों ये देखो मगर ये का दोस्तों हमारे ट्रैक्टर तो रुक गया। ओ वाह ओ माय गॉड यहाँ पर देखो दोस्तों इतने बड़े गड्ढे हैं। तो दोस्तों हमारा ट्रैक्टर इस संतरे को लेकर इस गड्ढे को पार कर पाएगा कि नहीं। चलो दोस्तों देखते हैं। चलो ट्रैक्टर चलो। वाह वाह ये देखो दोस्तों हमारा ट्रैक्टर लेकर संतरे को गड्ढे में चला गया है। वाह ये देखो दोस्तों हमारा ट्रॉली भी नीचे उतर गई है। और देखते हैं ये निकल पाता है कि नहीं। वाह ये देखो दोस्तों हमारा संतरा भी गिर गया। मगर ये क्या दोस्तों हमारी ट्रॉली तो बिल्कुल तरह गड्ढे में फंस गई है और ये निकलने का नाम ही नहीं ले रही है। और देखो दोस्तों ये हमारा ट्रैक्टर बिल्कुल जोर लगा रहा है मगर ट्रॉली तो निकल ही नहीं रही है। चलो हम इसकी मदद के लिए किसी को बुलाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखो यहाँ पे तो हल्कू भाई खड़े हुए हैं। तो चलो हम हल्कू भाई को ट्रैक्टर के पास लेकर चलते हैं, देखते हैं हल्कू भाई अपने पावर से ट्रॉली को निकाल पाते हैं कि नहीं। चलो दोस्तों हमें हल्कू भाई को ट्रैक्टर के पास लेकर जाना होगा। चलो चलो ये देखो हल्कू भाई जा रहे हैं। और ये क्या दोस्तों हल्कू भाई तो ट्रैक्टर के पास आ चुके हैं। और देखते हैं हल्कू भाई ट्रैक्टर को निकाल। चलो हल्कू भाई तुम जोर लगाकर ट्रैक्टर को ठेलो तभी हमारा ट्रैक्टर निकलेगा। चलो चलो दोस्तों देखो हमारा ट्रैक्टर हल्कू भाई ने अपनी जोर लगा दिया है। देखते हैं हमारा ट्रैक्टर जो ओ दोस्तों देखो हमारा ट्रैक्टर बिल्कुल तरह निकलने का नाम ही रहना। और जो लगा हल्कू भाई ये देखो दोस्तों हल्कू भाई ने जोर लगा रहे हैं और ये हमारा ट्रैक्टर निकलने का नाम ही नहीं। ओ ये देखो दोस्तों हमारा ट्रैक्टर बिल्कुल सीधी तरह निकल गया है। और ये कहा दोस्तों हमारे एक संतरा तो हल्कू भाई के पास ही रह गया। कोई बात नहीं दोस्तों, हल्कू भाई ने हमारी इतनी मदद की, हम अपना एक संतरा तो हल्कू भाई को दे ही सकते हैं। ये लो हल्कू भाई तुम ये संतरा को खा लो और अब बॉडी बनाओ। चलो तभी थैंक यू हल्कू भाई तुमने हमारी इतनी मदद की।